Let's begin. So, good morning, class. Today we'll be starting with design of worm and worm wheel. This is a part of unit number 4. I can safely declare that we have finished unit number 3 properly. We have had a sufficient number of spur gear numericals. We have had sufficient number of helical gear numericals. We also did sufficient number of bevel gear problems. So a tip which will work in your favor is apne ko pata hai ki question number 5 or question number 6 will be asked on unit number 3. See, it is a must that you prepare minimum spur gear and bevel gear properly. Because right from 2015 up to 2019, it has only happened once that a helical gear was asked in conjunction with bevel gear. Otherwise, mostly a spur gear numerical and a bevel gear numerical was almost inevitable in every exam paper that you saw. So I believe if you prepare spur gear and bevel gear fully along with some exposure to helical gear, you should be in a position to solve any numerical that you might come across in RTM in your papers. Okay, so with that, let us start with unit number 4, that is worm and worm wheel design. In this numerical, we will only be doing a worm and worm wheel design. The second part of this unit, that is design of IC engine components, we will leave it for the last few days before the exam. The reason behind it is, in my view, we should first try to cover the syllabus which will allow us to be able to attempt complete 80 marks paper. So that is my prime concern. And with the unit number 3 over, I have completed 20 marks out of your 80 marks. Once we are done with the design of worm and worm wheel, we will further add 20 more marks to that total of 80. All right. So, har paper mein, har RTM in paper mein, worm gear ka numerical aata hi aata hai. It is inevitable. You get design of IC engine components in or question. Like there is a worm gearing related numerical, and uske or mein, you get a numerical related to design of IC engine components. So yes, even if we finish with worm and worm wheel, I can safely say that we have finished 20 more marks from unit number 4. All right, and traditionally this has been asked for 20 marks directly. Isme koi 16 mark ya fir 15 mark aisa bahut hi kam dekhne ko mila hai. So yes, even if we finish with one numerical related to worm gear, we would be safely in a position to say that we have covered 20 more marks in the total of 80 marks from your RTM. Okay, so with that, we will start with worm and worm wheel design. So you must be in a position to see a GIF, an animation visible on your screen, which shows you in general how a worm and worm wheel works. Okay. We will see more about it in coming slides. Now this is a general representation of a worm and worm wheel. Now worm gears are used for transmitting power between two non-parallel and non-intersecting shafts. So if someone asks you worm gear ka application kahan pe hai, so non-parallel non-intersecting shafts mein se agar apne ko power transmit karna hai, so we tend to go for worm and worm wheel. Now as can be seen in the figure, ye jo horizontal member aapko dikh raha hai, which is looking like a shaft, is called a worm.
and this circular thing, the circular thing what you see is called as a wheel or worm wheel. So this is a worm and this round thing is worm wheel or worm gear. Alright, moving on to next slide. यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा क्लियर होता है. आप देख सकते हो कि वर्म जो है उसपे थ्रेड्स बने होते हैं. वर्म जो है उसपे थ्रेड्स बने होते हैं. वेयर एज वर्म व्हील, जिसको अपन गियर भी बोलते हैं, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज वर्म व्हील, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज व्हील, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज वर्म गियर, दिस इज कॉल्ड एज गियर. ऐसे चार नाम है इस वर्म व्हील. वेयर एज दिस इज कॉल्ड एज वर्म. वर्म इज इन द फॉर्म ऑफ स्क्रू थ्रेड. वर्म इज इन द फॉर्म ऑफ स्क्रू थ्रेड. आप यहाँ पे भी देख सकते हो, यहाँ पे मैंने हाईलाइट करके रखा हुआ है. ये जो हॉरिजॉन्टल मेंबर है, इट इज अ वर्म और स्क्रू, एंड दिस गोल थिंग इज वर्म व्हील और वर्म गियर और व्हील. राइट, सो व्हाट आर द एप्लीकेशंस? एप्लीकेशंस वेयर फास्ट ब्रेकिंग और स्टॉपिंग इज डिजायर्ड. फॉर एग्जाम्पल लिफ्ट, एलिवेटर्स, यहाँ पे रुकना चलना थोड़ा सा इमिजिएटली चाहिए रहता है, तो ऐसे एप्लीकेशंस में वी गो फॉर वर्म एंड वर्म व्हील. एप्लीकेशंस वेयर नॉइज इज अ कंसर्न, वी कैन सेफली से दैट वर्म एंड वर्म व्हील रन वेरी क्वाइटली. इनफैक्ट इट इज द क्वाइटेस्ट ऑफ ऑल द फोर गियर ड्राइव दैट वी हैव हर्ड. एप्लीकेशन वेयर स्पेस इज अ कंसर्न. नाउ स्पेस जो पॉइंट यहाँ पे डिस्कस किया गया है, इट इज विथ रिस्पेक्ट टू टोटल वेलोसिटी रिडक्शन. अगर आपको ज्यादा से ज्यादा वेलोसिटी रिडक्शन कम से कम स्पेस में चाहिए, और एक बार बोल रहा हूँ, ज्यादा से ज्यादा वेलोसिटी रिडक्शन कम से कम स्पेस में चाहिए, तो देर इज नो अदर ऑप्शन बट टू गो फॉर वर्म एंड वर्म. सी, लेट अस कंसिडर एन एग्जाम्पल वेर इन यू हैव टू ट्रांसमिट अ वेलोसिटी रेशियो ऑफ 300. Let us consider an option where you have to transmit a velocity ratio equal to 300:1 का आपको velocity ratio transmit करना. If you go for spur gears or helical gears, तो आपको पहली stage में 300/6, let us make those calculations. Let me share another screen with you. Wait for a while. Okay, can you see the calculator window? Thank you. So suppose आपको spur gear की help से 300 का velocity ratio transmit करना है, 300 का. तो पहली stage में देखो 300/6. तो पहली stage में आप 6 velocity ratio transmit कर पाओगे. दूसरे स्टेज में लेट अस से 6 नहीं देना है, 5 देते हैं, क्योंकि अपने को थोड़ा सा राउंडिंग मिल जाता है. तो डिवाइड बाय 5, तो दूसरे स्टेज में अपने को मिला 5 का वेलोसिटी रेशियो. तीसरी स्टेज में लेट अस से अपन ने फिर से 5 का वेलोसिटी रेशियो दी, और चौथी स्टेज में अपने को बचा 2 का वेलोसिटी रेशियो. तो 300 का वेलोसिटी रेशियो ट्रांसमिट करने के लिए अपने को 3-4 स्टेजेस लगती है स्पर गियर की. ये मैंने अभी आपके सामने प्रूव किया. पहली लास्ट स्टेज में 2 का वेलोसिटी रेशियो, सेकेंड लास्ट में 5 का वेलोसिटी रेशियो, थर्ड लास्ट में 5 का वेलोसिटी रेशियो, और लास्ट में 6 का वेलोसिटी रेशियो. इनको अगर अपन मल्टीप्लाई करते हैं तब जाके अपने को 300 का टोटल वेलोसिटी रेशियो ट्रांसमिट करने को मिलता है. कब जाके? जब अपन ने 4 स्टेजेस यूज किए. वेयर एज इन केस ऑफ वर्म गियर्स, आपने एक स्टेज में आपने यू विल बी इन अ पोजिशन टू ट्रांसमिट अ वेलोसिटी रेशियो ऑफ अप टू 300 जस्ट इन अ सिंगल स्टेज. तो जहां पे स्पेस कंसर्न है, ज्यादा ज्यादा वेलोसिटी रेशियो कम से कम जगह में अपने को अचीव करना है, वहां पे ऑप्शन नहीं है वर्म एंड वर्म व्हील के अलावा. एप्लीकेशन विद शॉक लोडिंग, जहां पे भी बहुत ज्यादा शॉक लोडिंग होती है, फॉर एग्जाम्पल हैवी ड्यूटी मशीनरी, वहां पे वी गो फॉर वर्म एंड वर्म व्हील, बिकॉज दीज आर द मोस्ट रगड टाइप ऑफ गियर ड्राइव्स दैट आर बीइंग इन्वेंटेड नाउ. I would say this is the most important slide for this entire discussion. अब तक ध्यान से सुनना थोड़ा सा. अब तक पीपीटी की तरफ नहीं देखा चलेगा, जो मैं बोल रहा हूँ उसके तरफ ध्यान दो, फिर हम लोग पीपीटी पढ़ने वाले. अब तक हमने देखा कि वेलोसिटी रेशियो, ध्यान से सुनना, वेलोसिटी रेशियो वॉज अ फंक्शन ऑफ नंबर ऑफ टीथ एज वेल एज डायमीटर एज वेल एज आरपीएम.
ये अब तक अपन ने सुना है, वेलोसिटी रेशियो वॉज अ फंक्शन ऑफ नंबर ऑफ टीथ ऑन पिनियन एंड गियर, इट वॉज अ फंक्शन ऑफ डायमीटर, इट वॉज ऑल्सो अ फंक्शन ऑफ द आरपीएम, ऑल राइट। यहां पे द पिच डायमीटर ऑफ वर्म, द पिच डायमीटर ऑफ वर्म, जो वर्म है, वर्म व्हील नहीं बोल रहा हूं, सी ये जो गोल वाला है इट इज वर्म व्हील। व्हेन आई से वर्म आई एम टॉकिंग अबाउट दिस स्क्रूड शाफ्ट, ये जो स्क्रूड थ्रेडिंग वाला शाफ्ट है इसकी बात कर रहा हूं वर्म। इट इज नॉट अ फंक्शन ऑफ इट्स नंबर ऑफ थ्रेड्स, मतलब आप मॉड्यूल से नंबर ऑफ थ्रेड्स को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वर्म का डायमीटर नहीं मिलना है। दिस इज नॉट अ गियर, दिस इज नॉट अ पिनियन, इट इज अ वर्म, इट इज अ स्क्रू, एंड देयरफॉर इट्स डायमीटर विल नॉट बी द फंक्शन ऑफ इट्स नंबर ऑफ थ्रेड। अदरवाइज अब तक अपन क्या लिख रहे थे पिनियन और गियर के लिए, डायमीटर इज मॉड्यूल टाइम्स नंबर ऑफ थ्रेड्स, डायमीटर इज मॉड्यूल टाइम्स नंबर ऑफ थ्रेड, बट दैट विल नॉट बी अप्लीकेबल टू द वर्म स्क्रू, इट विल नॉट बी अप्लीकेबल टू द वर्म स्क्रू, ऑल राइट। What it means is the velocity ratio of a worm gear is determined by the ratio of gear teeth to worm threads. It is not equal to the ratio of gear and worm diameter. इसका मीनिंग ये है, मैं ये जो अपन मैंने लिखा है वो पढ़ आपको समझा देता हूँ कि अब तक अपन जो velocity ratio बोल रहे थे कि it is a function of number of teeth, it is also a function of diameter, it is also a function of RPM. In case of worm and worm wheel, the velocity ratio will be solely determined, the velocity ratio will be determined only by number of teeth. It is only determined by number of teeth, and it is not, velocity ratio is not equal to the ratio of gear and worm diameters. All right? So velocity ratio number of teeth or RPM पे depend करेगा, diameter पे depend नहीं करेगा in case of worm gears. ठीक है? Now when the angle is 90 degree, जो नॉन इंटरसेक्टिंग शाफ्ट्स है उसका एंगल अगर 90 डिग्री है तो वर्म का जो लीड एंगल है, वर्म का जो लीड एंगल है, ये एंगुलर है ना इसका टीथ, तो इसका जो लैम्बडा ये जो एंगल है उसको लीड एंगल बोला जाता है, इज इक्वल टू हेलिक्स एंगल ऑफ द वर्म व्हील। तो वर्म व्हील का जो हेलिक्स एंगल है विल बी इक्वल टू द लीड एंगल ऑफ वर्म व्हेन द एंगल इज 90 डिग्री बिटवीन नॉन इंटरसेक्टिंग शाफ्ट एंड एंगल लैम्बडा एंड साय हैव द सेम हैंड। ये चीज आपको याद रही तो ठीक है, नहीं याद रही तो भी ठीक है, हम लोग न्यूमेरिकल में इसको कवर करने ही वाले हैं, ठीक है। तो ये पीपीटी वैसे भी मैंने अपलोड कर दी है क्लासरूम में, तो ये पढ़ने के लिए आपके पास अवेलेबल है। नाउ व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ वर्म एंड वर्म व्हील, फर्स्ट इज हाई स्पीड रिडक्शन जो मैंने बताया था, मोर कॉम्पैक्ट एज कम्पेयर टू स्पर और हेलिकल गियर ड्राइव फॉर सेम वैल्यू ऑफ स्पीड रिडक्शन, ये पॉइंट भी हमने डिस्कस किया। ऑपरेशन इज स्मूथ एंड साइलेंट, we also discussed this point. Provision can be made for self-locking. Yes, this is something that we need to discuss. Viva का बहुत favorite question है, worm and worm wheel elevators में क्यों use करते हैं? Now, when the lift, you are in a lift and it is being operated by a worm and worm wheel, और आप ऊपर जा रहे हो, नीचे से आप ऊपर जा रहे हो, सडनली अगर इलेक्ट्रिसिटी चली गई तो आपकी लिफ्ट क्या धड़धड़ाते हुए नीचे आ जाती है क्या? नहीं, आप जहां पे हो वहां पे वो लिफ्ट रुक जाती है। नाउ दिस इज कॉल्ड एज सेल्फ लॉकिंग, दिस इज कॉल्ड एज सेल्फ लॉकिंग। इसका मीनिंग ये है कि मोशन कैन बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम वर्म टू व्हील एंड नॉट वाइस वर्सा, दैट मीन्स वर्म इज ड्राइविंग मेंबर and worm wheel is driven member, vice versa possible nahi hai. Only worm can drive the worm wheel, worm wheel cannot drive the worm, all right. Worm matlab screw, worm wheel matlab wheel gear jo dikh raha hai. To ye one way jo motion possible hoti hai ye bahut useful hoti hai in the case of lifting application, it can be elevator, it can be hoist. So aise cases mein worm and worm wheel ऑफर अ ग्रेट एडवांटेज। डिसएडवांटेज ये है कि इसकी एफिशिएंसी बहुत लोअर साइड है, इट हैज गॉट एफिशिएंसी इन द रेंज ऑफ 60%, वेयर एज अदर गियर्स दैट यू सॉ वर इन द रेंज ऑफ 95-98% ऑफ ट्रांसमिशन एफिशिएंसी। कॉस्टलियर होते हैं, इनका मटेरियल जिनसे ये बनते हैं वो कॉस्टलियर होते हैं। इसका रीजन ये है
कि ज्यादा वेलोसिटी रेशियो ट्रांसमिट करने के कारण इन दोनों में जो कॉन्टैक्ट आता है वो बहुत ज्यादा आता है ओवर अ लॉन्गर पीरियड्स ऑफ टाइम. थ्रेड आपको कम दिख रहे हैं, व्हील के थ्रेड ज्यादा है तो इनके बीच में रिपीटेटिव कॉन्टैक्ट बहुत ज्यादा आता है और उसके वजह से वेयर एंड टेयर का थोड़ा सा प्रॉब्लम ज्यादा होता है इसमें, इसलिए मटेरियल थोड़ा सा सुपीरियर यूज करना पड़ता है एंड दैट्स व्हाई दे आर कॉस्टलियर. थर्ड डिसएडवांटेज इज इट दे जनरेट कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ हीट अगेन बिकॉज ऑफ द कंटिन्यूअस कॉन्टैक्ट एंड हाई वेलोसिटी रेशियोज दैट दे ट्रांसमिट. तो इसलिए वर्म एंड वर्म व्हील को, मैं इसके पहले का भी एक फिगर आपको बता देता हूँ, ये एप्लीकेशन में देखो वर्म एंड वर्म व्हील अलग से एक अलग से जगह में है, बाकी का गियर राइट साइड में अलग जगह पर है. ये इसलिए क्योंकि ये जो सम्प है इसमें आपको ये वर्म व्हील को डुबा के रखना पड़ता है ल्यूब्रिकेशन के लिए. वाई? बिकॉज दे जनरेट कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ हीट. सो विद दिस बैकग्राउंड लेट अस स्टार्ट विद दिस न्यूमेरिकल wherein you have to design a worm gear drive which is used to transmit 22 kilowatt between two shafts which are 225 mm apart. So 22 kilowatt jo hai wo aapka rated power hai, 225 mm jo hai it is the center distance between the shaft of worm and worm wheel. Aur ek bar suno, 22 kilowatt jo hai wo rated power hai aur jo 225 bola gaya hai center distance, it is the center distance between the shaft of the worm and the shaft of the worm wheel. The transmission ratio is 24:1. Determine proportions of worm and worm gear. Design the worm gear if it is made of phosphor bronze. So aapko worm or worm gear ya fir worm or worm wheel ke proportions find out karne hain, matlab addendum kitna, denendum kitna, width kitna, angle kitna wagera wagera. और उसके बाद आपको वर्म गियर डिजाइन करना है इफ इट इज मेड ऑफ फॉस्फर ब्रॉन्ज. फॉस्फर ब्रॉन्ज इज अ मटेरियल. सो विद दैट लेट अस स्टार्ट विद द एक्चुअल डिजाइन प्रोसेस. ये पीपीटी में डिजाइन प्रोसेस लिखा हुआ है मैंने, बट टू अंडरस्टैंड व्हाट इज एक्चुअली रिटन लेट मी शो यू. ये सिलेक्ट नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म फ्रॉम टेबल 16-16/1 एंड फाइंड नंबर ऑफ टीथ ऑन व्हील बाय ट्रांसमिशन रेशियो. ये सब है लिखा हुआ अपने पास, बट वी विल टेक हेल्प ऑफ सॉल्व पीडीएफ सो दैट इट इज मोर क्लियर. दिस पीपीटी आई हैव अटैच्ड इन योर गूगल क्लासरूम विंडो, सो इट विल बी देयर फॉर यू टू सी आफ्टरवर्ड्स. ओके, सो दिस इज द सेम प्रॉब्लम स्टेटमेंट दैट आई हैव शोन ऑन द स्क्रीन. A worm gear drive is used to transmit 22 kilowatt between two shafts which are 225 mm apart. The transmission ratio is 24:1. Determine proportions of worm and worm gear. Design the worm gear if it is made of phosphor bronze. Now what is the given data? PR, this is PR if it is not visible to you. PR is equal to 22 kilowatt. Velocity ratio is 24:1. And center distance we denoted by capital C. Center distance we denoted by capital C is equal to 225 mm. Now what are the design steps? Is PDF visible properly? Someone please answer. Yes sir. Thank you. मैं जितना zoom का हो सकता है उतना zoom करता हूँ so that आपको clearly दिखे थोड़ा सा सब कुछ. ठीक है. Let us start. So आज हम थोड़ा सा दो तीन स्टेप्स ज्यादा नहीं आगे बढ़ते हैं बिकॉज अगला लेक्चर अपना सीधा मंडे को है, तो वहां पे फिर से हम लोग वी विल स्टार्ट विद स्टेप नंबर वन. ये मैं पहले से बता देता हूँ, तो ठीक है कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है. इन द मीन टाइम यू विल हैव दिस पीडीएफ अलॉन्ग विद द पीपीटी फॉर यू टू स्टडी. तो थोड़ा सा अच्छे से करेंगे बिकॉज ये वर्म गियर 100% आता ही आता है. आई विल शो यू आखिरी के 5 मिनट में अपन देखेंगे पुराने सारे पेपर खोल के, उसमें वर्म एंड वर्म व्हील का न्यूमरिकल और बहुत ही सिंपल और रिपीटेटिव न्यूमरिकल हर बार पूछा गया, हर बार 2015 से 2019 तक के एंड होपफुली 2020 में भी अगर एग्जाम हुई तो, कोविड ने एग्जाम करने दी तो. ओके, सो व्हाट इज द स्टेप नंबर वन? यहाँ पे थोड़ा सा स्टेप्स अलग है बट मोटा मोटा अगेन जो एक मोल्ड है न्यूमरिकल सॉल्विंग का वो मोल्ड सेम है. यहाँ पे भी एफ बी एफ टी, एफ डी एफ डब्ल्यू, एफ डी एफ ई, ये सब कैलकुलेट करना है. यहाँ पे गियर ब्लैंक डिजाइन करना है, वो सब इसमें है. थोड़ा 19-20 का फर्क यहाँ पे देखने को मिलता है. ठीक है, ये नॉन ऑप्शनल है,
वर्म एंड वर्म व्हील पढ़ना ये ऑप्शनल नहीं है बिल्कुल, जैसे कि मैंने यूनिट नंबर 3 में आपको ऑप्शन दिया था कि इट इज ओके इफ यू लीव हेलिकल गियर, इट इज ओके, ऑल दो नॉट रिकमेंडेड, बट फॉर दोज जिनको प्रॉब्लम है थोड़ा सा ज्यादा पढ़ लिया तो भूल जाते हैं, उनके लिए मैं बोल रहा हूँ इफ यू स्कीप हेलिकल गियर इट विल बी ओके इन यूनिट नंबर 3, बट यू डोंट हैव टू स्कीप स्पर गियर एंड वेवल गियर इन यूनिट नंबर 3. लाइकवाइज वर्म यूनिट नंबर 4 में वर्म गियर इज एसेंशियल, यू कैन नॉट स्कीप इट. इसको आपने स्कीप किया मतलब आपने अपने आपके 20 मार्क छोड़ दिए इजी वाले, ठीक है. वर्म गियर इज अ मस्ट. और वर्म गियर का दूसरा अच्छा बात यह है कि एक न्यू व्हीकल कर लेंगे हम तो आप अब तक के एग्जाम में आया हुआ कोई भी क्वेश्चन इजीली कर पाओगे, इजीली विदाउट एनी एफर्ट. सो ये थोड़ा सा इसका फायदा है, ठीक है. इसके बाद के जो दो यूनिट बचते हैं अपने यूनिट नंबर 1 एंड यूनिट नंबर 2, उसमें काफी सारे छोटे छोटे कंपोनेंट्स है, ऑल्दो डिजाइन स्टेप्स कम है उसमें, बट देर आर मेनी स्मॉल स्मॉल कंपोनेंट्स, तो वो पढ़ना है अपने को. अभी ये सिंपल है तो वी विल फिनिश इट फर्स्ट. ऑलराइट, सो स्टेप नंबर 1 इज यू हैव टू सिलेक्ट नंबर ऑफ टीथ. सिलेक्शन ऑफ नंबर ऑफ टीथ इज डिपेंडेंट ऑन टेबल नंबर 16-16 सीरियल नंबर 1. सो लेट अस ओपन दैट टेबल 16-16. दिस इज 16-16. नाउ सीरियल नंबर 1 में नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म डिनोटेड बाय TW, नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म, वर्म मतलब स्क्रू, ठीक है, वर्म व्हील नहीं या फिर गियर नहीं, वर्म मतलब स्क्रू. सो नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म, अगर वेलोसिटी रेशियो 4 से 10 है तो 6, 6 से 12 है तो 4, 8 से 12 है तो 3, 12 से 36 है तो 2. अपना जो वेलोसिटी रेशियो गिवन है इट इज 24:1, दैट मीन्स हमको ये रेंज सिलेक्ट करनी पड़ेगी 12-36 वाली. वाई? बिकॉज द वेलोसिटी रेशियो गिवन इज 24. तो TW दैट इज नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म या फिर नंबर ऑफ स्क्रू थ्रेड्स, नंबर ऑफ स्क्रू थ्रेड्स ऑन वर्म विल बी इक्वल टू 2. तो ये हमने लिख लिया यहाँ पे, TW इज इक्वल टू 2. नाउ लाइक आई हैड सेड इन द PPT, द वेलोसिटी रेशियो इन केस ऑफ वर्म एंड वर्म व्हील इज अ फंक्शन ऑफ नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म एंड गियर. वेलोसिटी रेशियो इज अ फंक्शन ऑफ नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म एंड गियर. तो अगर TW इज इक्वल टू 2 अपन ने सिलेक्ट किया तो TG भी हम लोग निकाल सकते हैं, दैट इज नंबर ऑफ टीथ ऑन गियर, इट विल बी इक्वल टू वेलोसिटी रेशियो मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म विच इज इक्वल टू 48. ऑल राइट, नाउ यहाँ पे एक चीज लिखी है विच इज ग्रेटर देन 29, हेंस ओके. ये क्यों लिखा है ये हमको डेटा बुक में पता चलेगा. डेटा बुक में देखो नंबर ऑफ टीथ ऑन गियर, नंबर ऑफ टीथ ऑन गियर सीरियल नंबर 3, ये लिखा है कि TG शुड बी ग्रेटर देन 29. नॉर्मली TG शुड बी ग्रेटर देन 29. इफ इट इज नॉट द केस यू हैव टू मेक इट इक्वल टू 29 और 30, सॉरी यू हैव टू मेक इट इक्वल टू 30 मिनिमम. सपोज आपका यहाँ पे वेलोसिटी रेशियो कम होता, लेट अस से 14 होता वेलोसिटी रेशियो, 14 होता तो 14 × 2 अपना 28 आया रहता, विच इज लेस देन, विच वुड हैव बीन लेस देन 29, तो वो 28 को अपने को मिनिमम 30 पे ले जाके रखना पड़ता. ये चीज थोड़ा सा ध्यान पे रखना है यहाँ पे कि देर इज अ डिजाइन चेक हियर इन विच इट सेज दैट नंबर ऑफ टीथ ऑन गियर शुड बी मिनिमम 29, इट शुड बी ग्रेटर देन, सॉरी मिनिमम 30, शुड बी ग्रेटर देन 29. ऑलराइट, अपना ऑलरेडी 29 के ऊपर आ रहा है तो अपन इसको आगे बढ़ सकते. सो फॉर नाउ द डेटा दैट वी हैव फाउंड आउट इज द नंबर ऑफ थ्रेड्स और नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म इज इक्वल टू 2, वेयर एज नंबर ऑफ टीथ ऑन गियर इज वेलोसिटी रेशियो मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म विच इज इक्वल टू 2 एंड द मल्टीप्लीकेशन गिव्स अस द वैल्यू ऑफ 48. ऑलराइट, मूविंग टू स्टेप नंबर 2, सिलेक्ट लीड एंगल लैम्बडा एंड प्रेशर एंगल फाइ, दिस इज फाइ नहीं फाइ, सिलेक्ट लीड एंगल लैम्बडा एंड प्रेशर एंगल फाइ एन. ऑलराइट, अब ये कहां से पता चलेगा आपने को, टेबल नंबर 16-16 से. फिर से टेबल नंबर 16-16 में क्या बोला हुआ है, लीड एंगल लैम्बडा इज 6 degrees पर वर्म टूथ, लीड एंगल लैम्बडा इज 6 degrees पर वर्म टूथ, इसमें मिनिमम 9 degrees होना चाहिए और मैक्सिमम 45 degrees आपका लैम्बडा हो सकता है, ठीक है. नाउ वी नो 6 degrees पर वर्म टूथ बोल रहा है, अपने को पता है कि अपने पास दो वर्म टूथ है, TW इज इक्वल टू 2, तो 6 degrees पर वर्म टूथ के हिसाब से लैम्बडा विल बी इक्वल टू 6 × 2 इक्वल टू 12 degrees. क्यों? क्योंकि अपने पास दो वर्म टीथ है, ठीक है, तो 6 degrees एक टीथ का. तो ये सिर्फ दिस इज अ डिजाइन कन्वेंशन दैट वी यूज, ठीक है. ऐसा नहीं होता है कि लैम्बडा एक टीथ का 6 degrees है तो 4 teeth का लैम्बडा 24 degrees हो जाएगा, ऐसा नहीं. दिस इज जस्ट अ डिजाइन कन्वेंशन वी यूज कि वो अगर
आपके पास जितने भी नंबर ऑफ टीथ है, तो आपको अगर टोटल लैम्बडा निकालना है तो आप हर एक नंबर ऑफ टीथ के लिए 6 डिग्री का लीड एंगल बढ़ाते चलिए, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि पहले टीथ का एंगल 6 है फिर दूसरे टीथ का 12 डिग्री है, ऐसा नहीं, दोनों टीथ का एंगल 12 डिग्री, ठीक है। और ये हमको कहां से पता चला, टेबल नंबर 16-16 सीरियल नंबर 2 से, 6 डिग्री पर टूथ, मिनिमम 9 डिग्री होना चाहिए, मैक्सिमम 45 डिग्री होना चाहिए। इसी के नीचे एक चीज लिखी हुई है कि ये तो ठीक है 6 डिग्री पर वर्म टूथ, मिनिमम 9 डिग्री, मैक्सिमम 45 डिग्री, पर अगर कॉम्पैक्ट डिजाइन चाहिए अपने को तो अपने को लैम्बडा सिलेक्ट करना है टैन इनवर्स ऑफ क्यूब रूट ऑफ एनजी बाय एनडब्ल्यू। क्या यूज करना है, लैम्बडा इज इक्वल टू टैन इनवर्स ऑफ एनजी बाय एनडब्ल्यू। नाउ वी नो, हमने ये भी पढ़ा पीपीटी में कि वेलोसिटी रेशियो इज अ फंक्शन ऑफ नंबर ऑफ टीथ एंड आरपीएम। क्या बोला मैंने, वेलोसिटी रेशियो इन केस ऑफ वर्म गियर इज अ फंक्शन ऑफ नंबर ऑफ टीथ एंड आरपीएम, इट इज नॉट अ फंक्शन ऑफ डायमीटर ऑफ वर्म एंड गियर, ठीक है। तो अगर ये एक अपन डिजाइन चेक इसमें इन्वॉल्व करते हैं, फॉर कॉम्पैक्ट डिजाइन लैम्बडा इज इक्वल टू टैन इनवर्स ऑफ क्यूब रूट ऑफ एनजी बाय एनडब्ल्यू। हमको पता है एनडब्ल्यू दैट इज ड्राइवन गियर डिवाइडेड बाय एनजी दैट इज ड्रिवन गियर इज इक्वल टू वेलोसिटी रेशियो 24, तो उसका इनवर्स 1/24 मिलेगा आपने को। तो tan इनवर्स ऑफ क्यूब रूट ऑफ 1/24 ये आता है 19.1 डिग्री। तो इसको राउंड अप करके हम लोग लैम्बडा इज इक्वल टू 20 डिग्री ले सकते हैं, क्यों, क्योंकि टेबल नंबर 16-5 सीरियल नंबर 5 में आप देखो लैम्बडा और साय एन का टेबल दिया हुआ है, चॉइस ऑफ लीड एंगल एंड प्रेशर एंगल। तो यहाँ पे अपना वैल्यू जो आया है ये 19.1 डिग्री आया है, ठीक है। तो 19.1 का हम 12 टू 20 डिग्री के रेंज में भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर 20 डिग्री टू 25 डिग्री के रेंज में भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे रिमार्क देखो, अपना जो वैल्यू है वो 19.1 मतलब 20 डिग्री के आसपास ऑलरेडी है, तो 19.1 को आई कैन राउंड इट अप टू 20 डिग्री, 19.1 को आई कैन राउंड इट अप टू 20 डिग्री। एंड अब 20 डिग्री मेरे पास दो ऑप्शन में है, 12 टू 20 डिग्री, 20 डिग्री टू 25 डिग्री। अब यहाँ पे रिमार्क में देखो, एक ऑप्शन है नॉर्मली यूज्ड वाला, तो हम लोग ये नॉर्मली यूज्ड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं और यहां से हम लैम्बडा इज इक्वल टू 20 डिग्री लेते हैं, तो करेस्पॉन्डिंग वैल्यू ऑफ फाइ एन दैट इज प्रेशर एंगल वी गेट इट एज 22.5 डिग्री, ठीक है। ये टेबल फिर से समझाता हूं, कैलकुलेटेड वैल्यू कॉम्पैक्ट डिजाइन के हिसाब से अपनी आई 19.1 को मैंने राउंड अप किया 20 डिग्री तक के, 20 डिग्री तक के मेरे पास दो ऑप्शन आते हैं, 12 टू 20 डिग्री वाला और 20 डिग्री टू 25 डिग्री वाला। नॉर्मली यूज के सामने जो लिखा हुआ है वो मैं रेंज सिलेक्ट करता हूं और उस हिसाब से मुझे प्रेशर एंगल मिलता है 22.5 डिग्री, और ये यहां पे मैंने लिख दिया, अस्यूमिंग लैम्बडा इज इक्वल टू 20 डिग्री एंड फाई एन इज इक्वल टू 22.5 डिग्री, और उसके सामने नॉर्मली यूज लिख के अपना स्टेप नंबर 2 जो है वो खत्म हो। नाउ पिच डायमीटर एंड पिच लाइन वेलोसिटी ऑफ वर्म गियर, दिस इज यू हैव टू फाइंड इट इन स्टेप नंबर 3। शायद मैंने पीपीटी जब पढ़ा रहा था तब मैंने आपको बोला था कि डीजी इज इक्वल टू एम इन टू टीजी पॉसिबल नहीं है, आई डोंट नो इफ आई हैड सेड इट और नॉट, आई एम नॉट श्योर, बट यस इन केस ऑफ वर्म गियर की बात नहीं कर रहा हूँ, इन केस ऑफ वर्म यू डोंट हैव टू यूज दिस फॉर्मूला, बट इन केस ऑफ गियर यू कैन यूज दिस फॉर्मूला, डायमीटर ऑफ गियर इज मॉड्यूल मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ टीथ ऑन गियर। मुझे शायद पीपीटी में ये कहना चाहिए था कि वेलोसिटी रेशियो इज इंडिपेंडेंट ऑफ द डायमीटर ऑफ वर्म एंड गियर, शायद मैंने कुछ अलग बोल दिया था, प्लीज कंसिडर इट एज अ मिस्टेक एंड लेट अस मूव ऑन। सो यस वी कैन यूज पिच सर्कल डायमीटर ऑफ गियर, ओके आई कैन सी मेनी पीपल ऑनलाइन टूडे, नाइस टू नो, थैंक यू। सो यस लेट मी रिपीट अगेन, वेलोसिटी रेशियो इज ओनली डिपेंडेंट ऑन नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म, नंबर ऑफ टीथ ऑन वर्म गियर, इट इज डिपेंडेंट ऑन RPM of worm, RPM of gear, but it is independent of diameter of worm and diameter of gear. But that does not stop us from using diameter of gear is equal to module times number of teeth on gear. We know number of teeth on gear we have considered to be equal to 48. So the diameter of gear we get is module times number of teeth on gear 48 times M. ठीक है? Now, यहाँ पे आरपीएम अपने को न्यूमेरिकल में कहीं पे भी दिया नहीं है, देखो देयर इज नो मेंशन ऑफ आरपीएम। और एक चीज का गार्ड बांध लेना कि आरपीएम इज अ मस्ट,
when we solve gear related numericals. RPM is a must. RPM के सिवाय गियर का न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं हो सकता है, बिकॉज अपने को पिच लाइन वेलोसिटी अपना स्टार्टिंग पॉइंट है, पिच लाइन वेलोसिटी निकालना अपना स्टार्टिंग पॉइंट है. ठीक है, तो लेट अस से कि एक अपन एज्यूम कर लेते हैं इस केस में हम क्या एज्यूम करते हैं कि जो वर्म है लेट अस से इट इज ड्रिवन बाय एन इलेक्ट्रिक मोटर एट एन आरपीएम ऑफ 960. ये NW लिखा हुआ है, आप देख सकते हो NW इज RPM of worm. NW is RPM of worm. Let me repeat, NW is RPM of worm. But अपने को यहाँ पे जो है pitch line velocity worm की नहीं निकालनी है. ये एक थोड़ा सा change है. This is a change. This is something different in case of worm and worm gear. जो worm हम बोल रहे हैं वो pinion नहीं है, वो worm है. इसलिए यहाँ पे हम pitch line velocity एक rotating member की निकाल रहे हैं, और rotating member अपनी case में worm wheel है. तो हम यहाँ पे जो वीपी निकाल रहे हैं, यहाँ पे जो भी हम डेटा लिखेंगे इट विल बी रिलेटेड टू वर्म व्हील. ठीक है, तो पाई डी एन बाय 1000 × 60 अपने को पता है क्या यूज करना है. डी के जगह पर डायमीटर ऑफ गियर यूज करेंगे. दिस इज समथिंग न्यू इन केस ऑफ वर्म एंड वर्म व्हील. अब तक अपन पिनियन का लेके चल रहे थे, बट यहाँ पे पिनियन है ही नहीं, तो हम लोग गियर का डेटा इसमें भर के आगे बढ़ रहे. यहाँ पे एनजी यूज करना है. एनजी कैसे यूज करोगे, यहाँ पे लिखा हुआ है एनजी इज इक्वल टू इनपुट आरपीएम डिवाइडेड बाय वेलोसिटी रेशियो. That is higher value divided by lower value. तो अपने को ये मिलता है राउंड अप राउंडेड वैल्यू एज 40 आरपीएम. तो यहाँ पे 40 लिख दिया, 60 × 1000 हो गया. तो अपने को वीपी जो है पिच लाइन वेलोसिटी ऑफ गियर, लेट मी रिपीट, पिच लाइन वेलोसिटी ऑफ गियर वी गेट इट एज इक्वल टू 0.1 टाइम्स मॉड्यूल मीटर पर सेकेंड. क्या मिलता है, 0.1 टाइम्स मॉड्यूल मीटर पर सेकेंड. ऑलराइट, तो ये अपने को मिल गया वीपी. अभी एक डिजाइन पावर वाला स्टेप हम करते हैं, और उसके बाद हम आरटीएम इनयू के क्वेश्चन पेपर्स एक बार विजिट करते हैं, जस्ट टू टेल यू हाउ मेनी टाइम्स दिस वर्म एंड वर्म व्हील न्यूमेरिकल्स आर रिपीटेड. सो डिजाइन पावर अपने को पता है पीडी इज इक्वल टू पीआर इंटू केएल कहां से आया, तो एक बार देख लेते हैं कि यहाँ पे वही फार्मूला है क्या, पीडी इज इक्वल टू पीआर इंटू केएल का. अगर वो फार्मूला नहीं है तो वी विल बी फ्री टू यूज दैट फार्मूला ऑफ पीडी इज इक्वल टू पीआर इंटू केएल डायरेक्टली विदाउट thinking much about it. So yes, यहाँ पे भी P is equal to PR into KL है. ये कहाँ से लिया है इसने, 16-15 से. Let us go to 16-15. I think there is a missing page here. No, 16-15. Okay. 16-15 is the earlier table. All right. सो डिजाइन पावर पीडी इज इक्वल टू पीआर इंटू केएल, और केएल लोड फैक्टर है जो आपको 11-5 से फाइंड आउट करना है. आप देख सकते हो पीडी इज इक्वल टू पीआर इंटू केएल, केएल इज अ लोड फैक्टर दैट यू हैव टू कंसीडर फ्रॉम टेबल नंबर 11-5. यहाँ पे थोड़ा सा लोड फैक्टर सिलेक्ट करने का टेबल अलग है. ठीक है, यू हैव टू गो फॉर टेबल नंबर 11-5. लेट मी फाइंड इट आउट फॉर यू. 11-5 ओके, तो ये है लोड फैक्टर, लोड फैक्टर फॉर वेरियस मशीन KL. यहाँ पे ये अलग है, ये एक चेंज है वर्म गियर में. अब तक अपन लोड फैक्टर वो ड्यूटी के हिसाब से निकाल रहे थे. इन केस ऑफ वर्म एंड वर्म व्हील, इन केस ऑफ वर्म एंड वर्म व्हील इट हैज टू बी फाउंड आउट एज पर द ड्राइविंग मशीनरी एंड द ड्रिवन मशीनरी. ठीक है, तो ड्राइविंग मशीनरी ये देखो, पहला कॉलम ड्राइविंग मशीनरी है, दूसरा ड्रिवन मशीनरी है. तो ड्राइविंग मशीनरी आपको पता है कि हमने इलेक्ट्रिक मोटर एज्यूम किया है. अगर न्यूमेरिकल में कुछ दूसरा ड्राइविंग मशीनरी आपको बोला रहता तो आपने वो लिया रहता. यहाँ पे अपना एजम्पशन है कि इट इज बीइंग ड्रिवन बाय, यहाँ पे लिखा है ड्रिवन बाय इलेक्ट्रिक मोटर, इट वाज अवर एजम्पशन. तो हम लोग ड्राइविंग मेंबर्स में इलेक्ट्रिक मोटर ढूंढेंगे और यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा अपना एप्लीकेशन है. ठीक है, अब टर्बाइन ब्लोअर, लेथ, मिलिंग मशीन, सेंट्रिफ्यूगल पंप, वोल्ट वर्किंग मशीन, ये बहुत ही प्रिसाइज एप्लीकेशन हो गए. ठीक है, ऐसा कुछ भी अपने न्यूमेरिकल में लिखा नहीं है. लाइन शाफ्ट्स, इफ आई से लाइन शाफ्ट्स, तो मैं ये एक चीज कंफर्म कर सकता हूँ कि हाँ, यहाँ पे एप्लीकेशन अपने को न्यूमेरिकल में दिया नहीं है, बट आई कैन से दैट विद द हेल्प ऑफ वर्म व्हील द वर्म इज ड्राइविंग अ शाफ्ट, एंड देयरफॉर हम लोग यहाँ पे लाइन शाफ्ट, इलेक्ट्रिक मोटर इज ड्राइविंग एंड लाइन शाफ्ट इज ड्रिवन सिलेक्ट करके 1.75 ये लोड फैक्टर सिलेक्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं. ठीक है, अभी देखो आप बोलोगे कि 1.75 ही क्यों, ये आपका एजम्पशन है. तो हाँ, अगर आप इलेक्ट्रिक मोटर के सामने 1.25
टू भी यूज कर 2.2 भी यूज करते हो तो न्यूमेरिकल आपको गलत कोई नहीं बोलेगा, ठीक है। तो बट ओनली थिंग इज यू हैव टू राइट एवरीथिंग डाउन, जैसा ये अपना एजम्पशन है ड्रिवन बाय इलेक्ट्रिक मोटर, वॉज अवर एजम्पशन इलेक्ट्रिक मोटर टू लाइन शाफ्ट, ये आपको लिखना है, इससे आपकी अंडरस्टैंडिंग समझ में आती है एग्जामिनर को, ठीक है। तो इस हिसाब से हमने पीआर जो था अपना रेटेड पावर 22 किलोवाट उसको लोड फैक्टर से मल्टीप्लाई किया 1.75 से और अपने को डिजाइन पावर मिला 38.5 किलोवाट, ठीक है। हम यहाँ पे रुकते हैं और इसके आगे का हम लोग अगले क्लास में कंटिन्यू करेंगे। वी हैव गॉट 5 मिनट्स लेफ्ट, सो